जिस तरीके से हमला किया गया, सीधा बातचीत करते हैं, क्या हुआ था आखिर आपका जो क्या हुआ था, क्यों आपको यहाँ पर प्रताड़ित किया जा रहा है? उनके साथ सेवा करते हुए आ रहे हैं। अब कोई जाना तो भगवान हनुमान लोग वहाँ जो है चलते हैं उठाने कहता पहले अभी गली नंबर 20 ऐसे रेस करके धरने का मंदिर में क्या नाम बताया आपने? मंदिर में रेस के धरने का